इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के अनुसार दक्षिण पश्चिम मानसून अंडमान निकोबार द्वीप समूह और अंडमान सागर के अधिकांश हिस्सों में पहुंच चुका है तथा 26 मई तक केरल में मानसून के प्रवेश की संभावना जताई गई है। हबीबुर रहमान बिस्वास ने बताया कि उत्तर बंगाल में गुरुवार से सोमवार तक भारी से अति भारी बारिश हो सकती है, खासकर जलपाईगुड़ी और अलीपुरद्वार के कुछ इलाकों में। दार्जिलिंग, कालिम्पोंग, कूच बिहार और आसपास के जिलों में भी तेज बारिश और आंधी की संभावना है। वहीं दक्षिण बंगाल में गर्मी और उमस और बढ़ने के आसार हैं। पुरुलिया, बांकुड़ा, पश्चिम मेदिनीपुर और पश्चिम बर्धमान समेत कई जिलों में तापमान 40 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। कोलकाता में तापमान 36 से 37 डिग्री रहने के बावजूद नमी अधिक होने से महसूस होने वाला तापमान 40 डिग्री से ऊपर जा सकता है। मौसम विभाग ने अगले 24 से 48 घंटों के दौरान दक्षिण बंगाल के कई जिलों में आंधी और बारिश की भी संभावना जताई है।